दोस्तों ये टॉमी अपने बाइक पे बैठ के बाजार में घूमने जा रहा होता है। तभी देखता है कि एक गटर का ढक्कन किसी ने हटा दिया है और एक अंधा आदमी उसी गटर के सामने से आ रहा होता है। उसके बाद टॉमी उसे बचाने के लिए बाइक से कूद के उस गटर के सामने जाके बैठ जाता है। टॉमी के रास्ते में बैठ जाने के कारण वो अंधा आदमी बगल से निकल जाता है। उसके बाद टॉमी उस गटर को बंद करने के लिए कहीं से कंस्ट्रक्शन वाला सिंबल लाके उसके पास में रख देता है। और जब टॉमी अपने मालिक के बेटे को ला रहा होता है तभी देखता है कि एक लड़के की पन्नी फट जाती है और उसमें सारे फल बाहर गिर जाते हैं। और उसके बाद टॉमी एक फल उठा के सीधा उस लड़की के पास जाता है और उसके गिरे हुए सारे फल टॉमी उसे उठा के दे देता है। दोस्तों अब लाइक करके #टॉमी लिख देना।